इसका जो है लॉक ख़राब है, बिल्कुल फ्री हुआ हुआ लॉक ये। तो हम ट्राई करते हैं कि लॉक को रिपेयर कर दें इस वाले को। इसका ये हमने यहाँ से थोड़ा खिड़की काट के और लॉक ढूंढने की ट्राई करी, प्लास्टिक का लॉक निकल नहीं आ गया। इसमें जो है वो नया लॉक बिठाया है अभी, और अब ये लॉक जो है वो प्रॉपर काम कर रहा है। अच्छा, ये जो है वो रिपेयर किया है, तो ये देख रहे हैं आप फिनिशिंग इसकी, और प्लस ये कि लॉक सही हो गया बिल्कुल, लॉक प्रॉपर काम कर रहा है।